So hello Toxicam, you're watching the Toxic Rider back here with a play new cool video bro. तो Toxicam इस ब्लॉग की शुरुआत हो रही है दोपहर में। यहाँ पर है बाइक, जाने वाले हैं राइड पे, रील शूट करेंगे, थोड़ी मस्ती करेंगे और आएंगे। सो ये है मेरे भाई की बुलेट, अभी हम इसमें और उसमें जाएंगे, वो चलाएगा मेरा भाई और मैं चलाऊँगा ये क्लासिक 350। ये थोड़ा डिफरेंट वर्जन है आई थिंक। मैं चला रहा हूँ बुलेट। आज हमारे साथ है जैदू भाई, बहुत दिनों के बाद। किधर थे जैदू भाई? घूम गए थे। बैठो भाई, बुलेट चलाने का मज़ा ही कुछ अलग है, एकदम सुकून मिल रहा है चला के। और ये ना पूरी स्टॉक है भाई। अपने गैंग में जितने भी बंदे हैं ना, जैदू, अंडू, ये सारे लोग एक एक दो दो दिन में घूम जाते हैं, पता नहीं कहाँ घूम जाते हैं। किधर घूम गया था तू? मैं बेंगलुरु में घूम गया था या बेंगलुरु घूम गया था? बेंगलुरु में घूमने गया था। अभी बोल रहा बंदा बोल रहा था बेंगलुरु घूम गया था, अभी बोल रहा बेंगलुरु को घूमने गया था। मेरा भाई आ रहा है। किधर? क्यों? उधर मेरा ब्रदर आ रहा है। उसको बोल लेआउट कौन है? नहीं, लेआउट कौन है बोल भाई। रील शूट कर रहे थे थोड़े। ये चेक करो बाइक कितनी सेक्सी लग रही है, सॉरी बाइक साथ में कितनी सेक्सी लग रही है। बुलेट 2023 मॉडल और ड्यूक 390, वैसे भी 19 की पता है आप लोगों को। बाकी मेरा भाई खड़ा है उधर, उसे रोज़ा लग गया। तो अभी फटाफट इधर भाई का भी एक रील शूट करेंगे। आज तो मतलब डिफरेंट एंगल से डिफरेंट तरह के रील शूट हो रहे हैं। आज 3 से 4 रील शूट हो गए अब तक। अब सोच रहा हूँ कि और कैसे रील हम शूट कर सकते हैं। बाकी हेलमेट्स की हालत चेक करो एक बार, कैसे पड़े हैं। बुलेट ना मुझे पसंद आ रही है क्योंकि है ना डिफरेंट है नॉर्मल क्लासिक से। आई थिंक ये रेयर एडिशन है और हमारी तो धन्नो है ही है। ओके, एक और मैं इन्फॉर्मेशन आप लोगों को दे देता हूँ। मैंने ना इसका नाम सोच लिया, जो कि मैंने कल वाले ब्लॉग में आप लोगों से कहा था कि आप लोग मुझे एक नाम सजेस्ट करो, तो मैंने ही सोच लिया इसका नाम हम रखेंगे। सो अभी इसका नाम रिवील करते हैं। 3, 2, 1। इसका नाम है, बोल दो, इसका नाम है स्टार। तो बताना नाम कैसा है? स्टार। ओके, सो ये स्टार है। और वो चेक करो मेरा भाई उधर झाड़ियों में क्या कर रहा है। वो कह रहा था कि ईगल आया उधर और वो कुछ पकड़ के खा रहा था और वो ईगल ऊपर से नीचे उसको फेंक दिया। तो वो देखने गया है कि उधर क्या है। 3-4 और रील शूट करेंगे इंशाल्लाह। मैं ट्राई कर रहा हूँ डेली एक रील डालने का इंस्टाग्राम में। तो आप लोग मुझे जाके इंस्टाग्राम में फॉलो करो, toxic390। तो फटाफट जाके फॉलो करो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, यूज़र नेम भी स्क्रीन पर आ रहा होगा, वो चेक करो। वो बुला रहा है, उधर चलते हैं और देखते हैं कि क्या पड़ा है। क्या है भाई, क्या है? हाँ, वो कुछ बर्ड है, ये चेक करो उधर है, छोटा सा बर्ड है। तो वही जाओ जाके इंस्टाग्राम पे फॉलो करो। यूट्यूब पे एक और चैनल है, उसे भी सब्सक्राइब करो। मैं कुछ अपलोड तो नहीं करूँगा उसमें, बट फिर भी सब्सक्राइब करो, मिस्टर टॉक्स। भाई मैं क्या बोल रहा हूँ, ये बाइक्स को ना साइड में डाल दे। पापा के परियां आ रहे हैं, वो आके ना ठोक देंगे, फिर पता नहीं, उनसे हम वसूली भी नहीं कर सकते। हमें ही एक चाटा मारेंगे और कहेंगे कि तू ही बीच में आ गया बोलेंगे। तो अभी इफ्तार का भी टाइम हो रहा है। ये चेक करो, रोज़ा लग रहा है धीरे धीरे। इसे तो लग गया, मुझे लग रहा है भाई। इधर कैसे कैसे छपरी लोग रहते हैं। ओके, सो अभी फ़िलहाल बाइक को करते हैं रेव। पहले इसको करेंगे फिर इसको करेंगे। स्टार्ट करके रेव कर। क्या मैं ही करता हूँ। ओ न्यूट्रल कर, न्यूट्रल भी मैं ही करता हूँ। छोड़, न्यूट्रल हो गई। तो अब इसको करते हैं रेव। ये पूरी स्टॉक है, एक बार फिर भी चेक करो। पटाखा फूटा स्टॉक में।
कर देते हैं ऑफ। अभी स्टार्ट करते हैं हमारे स्टार को। भाई ये क्या है? ये चक्कर आ, इधर आ, इधर आ, बुलेट वाले इधर आ। ओके, तो ये था हमारे स्टार का चिल्लाना। तो कमेंट करके बताना किसको बुलेट पसंद है और किसको ड्यूक 390। मुझे ड्यूक 200 और 250 पसंद है। बाकी अगर आप लोग 390 पसंद करते हो तो कमेंट करके बताना। अभी निकल रहे हैं यहाँ से। फिलहाल पता नहीं कि ये व्लॉग बड़ा होगा या छोटा होगा, बट इस व्लॉग को करते हैं यही पेंड। वीडियो पसंद आए लाइक कर देना, एंड चैनल पे ना तो सब्सक्राइब कर देना। टिल देन के लिए स्टे सेफ, राइट, स्टे कूल, बाय, टॉक टू यू।